तो हेलो गाइस, आई एम आकाश, वेलकम बैक टू अनदर न्यू वीडियो। गाइस आज अपन लोग अनबॉक्स करने वाले हैं आप सभी के फेवरेट सैमसंग गैलेक्सी S21 अल्ट्रा को। तो गाइस सबसे पहले इस बॉक्स को साइड से अच्छी तरीके से कट कर लेते हैं। बॉक्स को ओपन करते ही हमारा स्मार्टफोन हमारे को मिल जाता है। गाइस उसके नीचे आपको मिल जाता है एक और बॉक्स। उस बॉक्स में अपने को एक चार्जिंग केबल और मोबाइल के कुछ पेपर्स मिल जाता है। गाइस उसके बाद मोबाइल पर लगे हुए पॉलीथीन को अच्छी तरीके से निकाल लेते हैं। तो गाइस फाइनली ये रहा हमारा प्रीमियम स्मार्टफोन। गाइस कमेंट करके बताइए कि आपको सैमसंग गैलेक्सी का कौन सा मॉडल सबसे ज्यादा पसंद है। तो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसे और भी वीडियोस देखने के लिए।